নেশা সামগ্রী বিরোধী অভিযানে আবারও বড়সড় সাফল্য পেল কাছাড় পুলিশ। শিলচর রামনগর আইএসবিটি থেকে উদ্ধার প্রচুর পরিমাণে কফ সিরাপ। প্রাপ্ত খবর মতে গোপন সূত্রে পাওয়া খবরের ভিত্তিতে শুক্রবার সকালে রামনগর আইএসবিটিতে থাকা 12 চাকার এক লরিতে তল্লাশি চালিয়ে 48,000 বোতল কফ সিরাপ উদ্ধার হয়। কাছাড়ের পুলিশ সুপার নোমাল মাহাতো জানিয়েছেন, উত্তরপ্রদেশের নাম্বার প্লেট লাগানো ওই লরিতে আটা এবং ময়দার আড়ালে গোপন চেম্বারে করে কফ সিরাপগুলো আনা হচ্ছিল। উদ্ধারকৃত কফ সিরাপের বাজার মূল্য 4.5 কোটি টাকা হবে বলে অনুমান করা হচ্ছে। এই বাজার কার্যে জড়িত থাকার সন্দেহে একজনকে গ্রেফতার করেছে পুলিশ। বাজেয়াপ্ত করা হয়েছে 12 চাকার ওই লরি। কি বলেছেন पुलिस सुपर, শুনুন। सुबह के टाइम में हमको एक इनपुट मिला था और उसके इनपुट हिसाब से हम काम कर रहे थे और उसके हिसाब से हम लोगों ने एक यूपी नंबर 12 व्हीलर ट्रक हम लोगों ने जब्त किया और उसके साथ यहाँ पे आटा था और मैदा था। तो उसके अंदर में सीक्रेट जो चैम्बर्स है, उस चैम्बर्स में वो लोगों ने काफ़ी चीज़ें नारकोटिक सब्सटेंसेस वो लोग लेके आए थे। इसको एस्काफ नाम के एक कॉफ सिरप है जिसको ड्रग्स की तरह यूज़ किया जाता है। उसको लेके 48,000 बॉटल्स इसमें हम लोगों ने बरामद किया अभी तक। और इसके ऊपर हमारा एक आदमी हम लोगों ने अरेस्ट किया है, एक ट्रक हमने जब्त किया है, सीज़ किया है। और बाकी इसका जो फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड लिंकेजेज है उसके ऊपर हम इसका जो क्वांटिटी है, इस ह्यूज क्वांटिटी है। इस क्वांटिटी का जो ब्लैक मार्केट में इसका जो दाम हो सकता है अबाउट 4 करोड़ टू 5 करोड़।